ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਲਾਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪਰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਜਿਸ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਉਹ ਯੋਧੇ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਟਾਕਰਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਬੜੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਲੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਂਬਾ ਕਾਟਾ ਮਾਰੂ ਵਰਗੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਬੜੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਔਰ ਮਾਝੇ ਦਾ ਦੁਆਬੇ ਦਾ ਦਿੱਲੀ ਇਸੇ ਏਰੀਏ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਇਸੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਜਸਦਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸੀ ਜਾਂ ਜੋ ਉਦਾਸੀ ਵਿੱਚ ਸਨ ਕਿ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਜਿਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇੱਕੋ ਐਸੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਕਿਸੇ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਬੈਠ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਬਲਕਿ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਬਣੀ ਸੀ 1920 ਵਿੱਚ ਅਤੇ 500 ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਏ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਨਹੀਂ ਲੜੇ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਨਹੀਂ ਲੜੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਕਹੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਲੜੀ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਲੇਕਿਨ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਨਵੀਂ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਜਿਵੇਂ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਮੈਨੂੰ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਾਂ ਨਾ ਰੱਖਿਓ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਬੇਟਾ ਦੱਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਦਲ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬਦਨਾਮ ਕਰਤਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਹੁਤ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਨਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸੀ ਉਹ ਬਦਨਾਮ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਦਲਾਂ ਦੇ ਬਾਦਲ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਏ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇਖੋ ਇਹਦਾ ਇੰਨਾ ਸੁਨਹਿਰੀ ਇਤਿਹਾਸ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਦਾਰ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਢੇਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇੱਥੋਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਫਿਰ ਐਸੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਗਈ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੋ ਗਿਆ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਅਤੇ ਫਿਰ 22 ਚਾਂਸ ਕੁਦਰਤੀ ਨੇ ਐਸਾ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ 15-20-25 ਦਿਨ ਸਾਰੇ ਤਜਰਬੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੁਣ ਵੀ ਕਾਫੀ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਮਿੰਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਬੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ 4-3 ਸਾਲ ਮੈਂ ਜੇਲ੍ਹ ਕੱਟੀ ਹੈ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੋਰਚਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਗਏ ਇੰਨੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਬੜਾ ਮੈਂ 1972 ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ MLA ਬਣਿਆ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਆਜ਼ਾਦ ਬਣਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਸਿਰਫ 23 MLA ਸੀਗੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਉਦੋਂ ਗਿਆਨੀ ਜੈਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ 3 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਲੜਦੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜਿੱਤਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਰਹੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਖਬੀਰ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲਦਿਆਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਉਮਰਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇਈਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਕੋਲ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵਕਤ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਖਬੀਰ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਬੜਾ ਬਾਹਰੋਂ ਪੜ ਕੇ ਆਇਆ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਬਣਾ ਲਓ
कोई इतराज नहीं। मैं और ब्रह्म प्रिय ने कि प्रपोज किया कि सैकड़ किया। पहले 5 साल सरदार बादल ने अपने हाथ रखी सरकार, अगले 5 साल सारा कुछ उन्होंने संभाल दिता। असं कहते रहे सरदार प्रकाश सिंह बादल साहब ने कि जी बहुत बहुत ज्यादा लुट होगी, हर पास हाहाकार मची हुई है, इन रोकया जाए की करिए जी, सारे लुटी जाते हैं की करिए। मैं क्या जी आपका तुम मुख्यमंत्री हो, चलो गल मुक्की, बहुता लंबा मैं ना करा। 1900 आज जी हम पिछले असैम्बली इलेक्शन हुई है वो असं बुरी तरह हार गए। पहले तो जिदन सुखबीर सिंह बादल ने मीटिंग बुलाई इलेक्शन तो पहले, ये रिकॉर्ड दी गल है, किसी भी कोर कमेटी या बंदे पूछ लो। मैं उन्होंने कहा तू बहुत दे रहे हैं, रोज अखबारों में ऐड दे रहे आप कि इन्ना कुछ करता, इन्नी डिवेलपमेंट हो गई, सड़क बन गई, पुल बन गए, सारे जिन्नी हिंदुस्तान की सरकार ने बनाया सारे आप कही जाते, कोई गल नहीं, ठीक है, लोगों की चंगी गल डिवेलपमेंट करनी, पर कहीं डिवेलपमेंट ना नहीं जित सकते इलेक्शन। श्रोमणी अकाली दल ने पंथक झंडा क्यों छड़े? जो पंथक झंडा तुम छत्ता किमें जितोगे? मेरी गल बिल्कुल नहीं मनी। मेरे फिर गवाह है कि मैं तो कोर कमेटी गया, असि हार गए, 15 बंदे जितते, कोर कमेटी की मीटिंग पहली हुई। मैं क्या सुखबीर सिंह रिजाइन कर दे, कहता क्यों करिए? मैं उदो करके किया, मैं हूँ मैं महसूस करता जो उदो मन आता असं भी कुछ तो वो सरदार प्रकाश, मैं क्या सरदार बादल को बना देने प्रधान। कहता जो जितते थे उदो सुखबीर चंगा सी, जो हारे माड़ा। मैं कुदरती है जो जितना भी सब तो वे प्रधान जाता है क्रैडिट जाता प्रधान क्या पार्टी जीती है, तो जे हार दे डिस्क्रेडिट भी जाता कि पार्टी है जिसे प्रधान ने इस्तीफा नहीं दिता। खैर जी उन्हें नहीं, मेरी सिर्फ सरपुर जी ने क्या बिल्कुल ठीक कहते हैं, जब सिखमन साहब पहला बोल गए थे उन्होंने भी इस लाइन से थोड़ी जी गल की, लेकिन साड़ी गल मनी नहीं गई। मैं बाल साहब को कहा, मैं क्या जी साडा हम पार्टी से रहना बहुत मुश्किल है। मैंने सुखबीर ना लेके घर आ गए, डेढ़ घंटा बैठे रहने जी, जिमें कहोगे तुम करा, सुखबीर आज थोड़े ना आ गए। मैंने बाल साहब नहीं होया, सुखबीर के आले दुआले उ जिन्होंने लुट मचाई का, जिन्होंने लुट मचाई है, जिन्होंने लुटिया सारा पंजाब उ सुखबीर के चारे पांच बंदे आले दुआले। हम दसो कोई अकाली है ना, कोई कोई अकाली इनू कोई एडवाइस करने वाला है अकाली? कोई नहीं। तो फिर ये नहीं है, मैं पार्टी का सैकटरी जनरल सी, राज्यसभा पार्टी का लीडर सी, पहला मैं उस रिजाइन किया। मेरा बेटा 5 बारी MLA बने, 5 लगातार, वो लैजिस्लेचर पार्टी का लीडर सी और पार्टी का जन सकत्र सी, उन्हें दुनिया से अस्तीफे देकर फिर असं आदि आए। इसी पूछा मैंने प्रश्न क्या, मैं क्या जी हूँ साडा ये नहीं है। फिर मैं आके घर बैठे गया किसम का, थोड़ा सब पता कि 6 महीने मैं नहीं खिलिया कि, मैं क्या हम आराम करिए। जो NGPC का कुछ हो गया, गुरु ग्रंथ साहब की जिसका जिक्र कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, एक होया ना वह तरह की रौला पाया ना, किन्ना किन्ने बंदे मरे, किन्नी रौला पाया, कि एजुकेशन चलिया। तो हम कहते कोई कहता 267 का नहीं पता, कोई कहता 453 का नहीं पता, एक TV वाले कह रहा 3300 का नहीं पता, कोई नहीं पता भी कितने ने कितने गए कितने नहीं गए। इस तो अलावा जो इलेक्शन हो रही थी सुखबीर ने कहा कि जो सुरूपा अगर भेट हो गए, जो आर्मी की लड़ाई हुई तो नाल पानी नाल खराब हो गए, और कह किसी दसो उन्होंने चुप करके जल प्रवाह करो,
वो हूँ पता लगे पहला किसी नहीं पता थी वो जल प्रवाह हो गए लेकिन उन्होंने किसी पश्चाताप भी नहीं किया अखंड पाठ साहब भी नहीं कराया तो फिर मेरे मन में आया सच्ची गल है मैं क्या लोग साढ़े आने वाली कुछ तो बच्चे की कहे कि इन्ना कुछ हूँ रहा कि अकालिया कोई भी ऐसा बंदा नहीं जो बोल सकया हो गुरु साहब की बेअबदी भी होती हो गए और कोई बंदा बोले ना अकाली का तो मैं क्या भी हम ये गल नहीं है मैं आवाज दी जिन्हें पुराने अकाली वो उठे मैं बच्चे बैठे मैं ढेसी साहब कहते नौजवान मुंडे क्यों देने आप जाने वाले जरूर चलेंगे मैं पहला फैसला करके तुरंत कि ना मैं मुड़ के कोई इलेक्शन लड़नी है ना मैं MLA बनना है ना मैं MP बनना है ना मैं SGPC की इलेक्शन लड़नी मैं कहते पहला तो कहते थे सुखबीर बड़ा प्रचार करता सी कि ये तो कांग्रेस की बी टीम है ये तो कैप्टन नाल मिले हुए थे जिद हम BJP छड़ती हूँ कहता BJP नाल मिले हुए थे एक कोई मैं बारहों रोज आते टेलीफोन मेरे से इंटरव्यू हो गया रेडियो आया कहता जी सानू पता थो साबित कर सकते हैं भी थोड़ी मीटिंग हुई है आम आदमी पार्टी ने मैं क्या भी मीटिंगा हो गया मिलना सारे मिलना कोई मैं लोगों को पता है कि मैं क्या मैं कोई किसी को सफाई नहीं देनी मेरे बिल्ले इन्ने लंबा जीवन है राजनीतिक जीवन है मेरे जीवन बारे सारे जानते हैं कि मैं मेरे यकीन उससे मैं नहीं कहता भी राजनीतिक लोगों की कोई नुकसान नहीं हो सकते लेकिन कोई उंगली नहीं उठा सकता कि मैं कोई पैसे लेके किसी को कमे ना चार बारी MLA रहा चार बारी MP बने दो साल से मिनिस्टर रहा पंजाब की मैं मंत्री रहा और मैं सेक्रेटरी भी मंत्री रहा मेरा बेटा भी 10 साल मंत्री रहा कोई उंगली करके उठा के कह दे कि उन्हें कोई पैसे लेके कम किया हो फिर की है ये ठीक है भी हालात कुछ ऐसे हो गए कि देश की सरकार देश की सरकार ने किसानों नाल चापू तो नहीं किसानों वो किसान पंजाब के किसान जिसे जरियाना भी उदों सीगा जो सारा देश की सरकार कदे अमरीका को जाती थी कदे आस्ट्रेलिया को जाती थी सानू आदत सानू कणक चाहिए है असीं इन्नी आबादी रोटी नहीं दे सकते ग्रीन रेवोल्यूशन जाके पंजाब के 2% की जमीन है साढ़े को सारे देश की 80% तक असी इलाज पैदा करके दिता 80% तक अच भी सब तो बद देश में छोटे सूबे होते हैं उस भी कर गया हरियाणा बकरा हो गया लेकिन हूँ भी सब तो बद अनाज से झोना आती अजे भी असं पंजाब तो बद लें लेकिन किसी को पूछा तक नहीं है मैं नहीं कहता कि मैं उन्होंने कहा सब तो पहला मैं चिट्ठी लिखी प्रधानमंत्री जी और बड़ी सख्त चिट्ठी लिखी कि इन्हें बिलों में वापस लो चलो नहीं है हूँ यह थी कि जो उन्होंने सदा आया सी किसान यूनियन सानू यह चलो कोई गलबात बैठ के निबट जाए एक मीटिंग नहीं दो नहीं चार नहीं छह मीटिंग हो जाएगी लेकिन निबट जाएगा लेकिन जो उन्होंने बर्ताव किया गया यूनियन मत भागा है बहुत दुखदाई है उस पंजाब के होर हालात खराब हो गए उन्हें किसानों ने जिन्होंने सड़कों से बैठे ने रेल की लाइनों से बैठे ने परिवार तो कई उस मर गए बेचारे तो अब उन्होंने कोई साथ नहीं ले रहा साड़ी पार्टी कोई जिन्होंने हरेक पार्टी आपको अपने कादरां उन्होंने मजबूत कर ली लगे हुए ने लेकिन कल ही साड़ी पार्टी है मैं जो किसान कह रही करना है
अपने आप ही कोई प्रोग्राम मैं बेपरसों करते गल की थी यूनियन दे लीडर नाल मैं कहा दसो की करिए कहते जिम्मे तुसी करते हो बिल्कुल ठीक है जेड़े उन्होंने दफ्तर जूस कटे ने उहदा नाल साडे दे नफरत होर पैदा होई है चाहे कांग्रेस राहुल गांधी लगे है कांग्रेस चाहे सुखबीर ने हरसिमरत ने कटे लेकिन उन्हों का साडे ते कोई असर नहीं होया बल्कि उन्हों का उल्टा असर होया इस करके मैं समझदा कि अज के हालात बहुत माड़े हो रहे हैं पंजाब के बहुत बुरी हालत हो रही है पंजाब की वो पंजाब जिस पंजाब ने सारा देश लुटिया तो श्रोमणी अकाली दल कमजोर होने का सब तो वड्डा है कि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बहुत वड्डा लिहाज आ गया लल्ली जी ने कहा जिमें कि हुण वक्त है इन्ने स्कैंडल इन्ने कुछ हो रहे इतने एन जी पी सी हर बंद किसी को हाथ फरोल के देख लो कि 10 लाख कि 15 लाख कि 20 लाख इसे को स्कैंडल ही है इस करके क्यों ना मैं इन्होंने बच्चों को कहना चाहता जो नौजवानों की घर जी मैंने कह भी इन्हें उसे नौजवान हो गए मैं कहीं लौट चाहता सी साड़ी इच्छा है कि इन्हों का भविख है असं सारा कुछ जायदाद में जब पुराने बैठे सारा कुछ देख ही बैठे है लेकिन भविख थोड़ा पंजाब अज जिस तरह हालात गुजर रहे हैं अगर तुम हूँ ना संभले तो पंजाब बर्बाद हो जाएगा और पंजाब बर्बाद हो गया तो देश बर्बाद हो जाएगा जो किसान बर्बाद हो गया किसान मर गया तो देश मर जाएगा और उम्मीद में बाहरों डर के लड़ी पड़ेगी इस करके आओ आप इकट्ठे हो गए असं कोई नहीं कहना अभी लोगों को बच्चों को कहना चाहते हैं क्या असं नवी लीडरशिप पैदा करना चाहते हैं पार्टियां तो कह दिया ना अभी सच्ची पिछे नवी लीडरशिप पैदा करना चाहते हैं लेकिन इन्होंने बजुर्गों के आशीर्वाद नी आओ अगे ये बजुर्ग थोड़े लड़ाइया लड़ते रहने हूँ तक मैं पता है बनाला साहब साढ़े होंगे से बड़ा लंबा समा अस इकट्ठे रहे हैं सानू 1989 तो 84 तो भी बाद सानू क्या 8-9 बंद किसी किसी सूबे जेल सीटिया किसी किसी सीटिया मैनू तो बनाल साहब मध्य प्रदेश लैके गए असं जहाज टिकट से डी एस पी सरदार सिंह सानू लैके गए जरा असं उन्होंने पूछा भी कितने लैके चले हो दसे ना सानू असं क्या जा रहे थे तो जहाज तो अभी छाड़ी मार लगे फिर भी सामने क्या एक जबलपुर छड़ना एक आजाद छड़ना और 6 महीने कोई पेशी नहीं 6 महीने कोई सुनवाई नहीं और अंदर सानू कले कले रखे कोई मिलता जेल वाला नहीं मिल सकता जो मैनू 5 के 10 मिनट ले मेरे सरदार मिलने की इजाजत मिली दोनों एजेंसियों को दोनों सरकार को लेकिन 6 अफसर बैठे नाल तो सारी जेल बंद करके फिर मैं कट के लिया जिम्मे बहुत बड़े अतवादी होंगे और इस तरह के हालात भी अभी देखे ने कहने दसदार बैठे जो इन्होंने जेल कटिया ने थोड़े ने थोड़े बजुर्गों ने किसने कटिया कि पंजाब सिखी लई होर एक मैं थोड़ा दस देना चाहना कि जो पंथ है ना ये नहीं है कि कल सिखा की गल करता है देखे ना कोई भी असी अपनी पार्टी खुली है साढ़े से ना कोई जात ना पात ना धर्म असी सारे नाल लैके चलना है लेकिन सारे ने बिलीव करो जो तुम जाने हरिमंदर साहब जाओ मैं दिल्ली 20 साल तो दिल्ली बहुत रहा उत बंगला साहब सब तो वध नॉन सिख जाते हैं क्योंकि उन्होंने विश्वास है सिख धर्म से विश्वास है इस करके आओ कट्ठे होइए बेटा तुम चलो थोड़े हाथ में है तुम करनी है आ जथेदार ने बहुत बड़े काम किए ने मैं मैंने बहुत मान आदर किया तुम किया इन्होंने किया मैं उन्होंने साढ़े पीर का धनवाद करता जिया करता कहना जो साड़ी पार्टी ज्वाइन किए जिन्होंने बादल अकाली दल छोड़ा अभी श्रोमणी अकाली दल कदे नहीं गया हूँ
वो श्रोमणी अकाली दल नहीं रहा, वो गवा चुके अपने आप में। मैनू दुख उदो हो पढ़िया होना, मेरे कई स्टेटमेंटा भी आज कि जिस दिन सरदार प्रकाश सिंह बादल ने सुखबीर को कोई नहीं पता भी खेती की होंगी है, जमीन बहुत अपना को, लेकिन वह कदम फार्म से नहीं गया, उसे देखने भी गया हो साडे खेती किमें चलता है, लेकिन उन्होंने अपने होटलों का अपन बसों का उस वास्ते ज़्यादा ध्यान है, लेकिन सरदार बादल को पता है। लेकिन जो मूहों उन्होंने ऑर्डिनेंसा के हक में निकलिया उस दिन मैं बहुत दुख हो, जिसनों किसानों का मसीहा कहते जिन्हें किसानों के ला के नाते पांच बारी मुख्यमंत्री बनिया, तो अब उ किसानों के खिलाफ जोड़े कानून बन रहे हैं उन्होंने हक में बोल रहे हैं, तो उस बाद फिर सारा परिवार ही हक बोलने लग गया, क्योंकि कोठी घेर ली, पिंड की कोठी घेर ली, ना कोई अंदर जा सकता सी, ना कोई बाहर आ सकता सी, मजबूर हो गए घेरनी पी कोठी पे, फिर उन्होंने वापस लेना पे सारा कुछ, और उनके हक बोलना पे। लेकिन की तुम कोई उन्होंने ये गल मनेगा, सब ने पता भी की कुछ पहला कहते थे, चलो मैं नहीं कहता आइए आप बचाइए पंजाब को बचाइए सिक्खी को बचाइए, एको बेनती करना आया कि अब दुआबे के उस जगह से जिस दुआबे ने बहुत बड़िया बड़े बड़े योद्धे पैदा किए हैं, जिस दुआबे ने बड़ी बड़िया कुर्बानियां करने वाले पैदा किए हैं, जिस दुआबे ने बड़े बड़े लीडर पैदा किए हैं, वो दुआबे आवाज देने आया कि आओ अपने पंथ को बचाओ, पंजाब को बचाओ और सिक्खी को बचाओ। दुआबा का आज बाबा जी ने इन्नी बड़ी कुर्बानी की, उन्होंने कोई इतिहास ही नहीं भुला सकता, इस करके उस जगह आके मैं बहुत खुशी महसूस हो रही है कि अच्छे नौजवानों ने काफ़ी बड़े तादाद जिसे साढ़े जत्था साहबान पुराने आए हैं, नौजवान बच्चे भी आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतह।